सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को हिट कीजिए सीए कोर्स रिलेटेड ऑथेंटिक अपडेट्स पाने के लिए। हमारे कम्युनिटी सेक्शन को देखना मत भूलिएगा क्योंकि उसमें मिलेंगे आपको आने वाली वीडियोस की जानकारी सबसे पहले। हे गाइस, व्हाट्स अप, माय नेम इज नीरज और ये है हमारा चैनल नीरज और क्लासेस। और आज हमारे साथ एक खास गेस्ट हैं और मैं क्यों मुस्कुरा रहा हूँ मैं ये भी बताऊंगा आपको जरूर। एंड AIR1 आफ्टर 13 ईयर्स, सही सुना आपने, AIR1 आफ्टर 13 ईयर्स एंड शी इज नन अदर देन CA रीना गुलाटी। और ये जो AIR1 आफ्टर 13 ईयर्स है इसकी स्टोरी मैं आपको भी बताने वाला हूँ कि क्या है। हाय रीना। हाय। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू द चैनल एंड थैंक यू सो मच। और काफ़ी एक जो कनेक्शन है, जो मैं मुस्कुराहट वाली बात बोला था कि वी आर फ्रॉम द सेम स्कूल, एक मुझे हमेशा लगता है कि एक कनेक्शन हमारा और है। तो आप बताइए अपने बारे में, AIR1 आफ्टर 13 ईयर्स, इसकी क्या मिस्ट्री है? या सो द मिस्ट्री इज आई गॉट माई रैंक ऑलमोस्ट 13 ईयर्स अगो। Now almost 13 years, my first rank was in 2005. I am from November 2005 batch. Okay. So that's why this is 13 years now. Okay. Yeah. Right. So 2005, November 2005 yeah, batch. Yeah, November 2005 and you batch. Got AIR1. Yeah. Now you have got 13 years of experience, more than a decade. More than a decade, right. So ab ye hamare jitna audience hai, sab CA students hai and they want to know everything, what after CA, aapne kaise kya kiya? और क्या क्या अपॉर्चुनिटीज हैं CA स्टूडेंट्स के पास और बाकी जो भी चीज़ आप बताना चाहते हो, मतलब आपको लगता है कि नहीं दे मस्ट नो, बिकॉज यू नो मुझे तो ऐसा फील करता है, मैं अपने छोटे भाई बहनों से, अपने छोटे जूनियर से बात कर रहा हूँ, आई थिंक सेम फीलिंग आपको भी आती होगी। और अभी आप क्या कर रहे हैं, सारी चीज़ें हम एक एक करके लेंगे। तो स्टेप वन, जब आपने क्लियर किया, जब आपका रैंक वन आया, क्लियर करना तो मेरे ख्याल से छोटी बात होगी, और जब आपका रैंक वन आया तो हाउ वॉज दी फीलिंग उस समय 2005 में और क्या आपके मन मन में था उस समय? So when I got rank, first of all, I wasn't expecting a first rank. Okay. I had prepared well. I knew maybe I'll get good marks and pass it. Okay. But I wasn't sure, you know, because I had one paper which wasn't really well, which I'll talk about it during the course of this chat that we do today. Right. So when I got my result, three people called me to tell me, you know, you've cleared. Okay. I don't know how it happens now. At that time, we had to go and check if there is a rank or not. So that page of result didn't show that you've got a rank. Okay. Now, after 3-4 calls, people kept asking me, you want to know your marks? I said, no. As usual, as generally CA student would say, right. If I have passed, right. It's okay. Marks right. don't matter. Right. And then after I sank in the whole thing, it sinked into me. And then one of my friends called me and said, you don't want to know your marks? I said, okay, tell me. Now, when she was reading the marks on the screen, she said, Reena, this is too much marks for a CA student. There's something wrong. Okay. Should I check rank? I said, leave it. I said, no, let me check. Yeah. When she checked, I can, you know, I could hear and feel that she would have jumped out of her chair saying, you've got first rank. Oh. No, I just disconnected the phone thinking, pagal bana rahi hoon. And uske baad, do teen logon ke aur phone aaye. And then, log call kar rahe hai and bol rahe hai, rank aayi hai. And then, samajh mein aaya, achha, sach mein aayi hai. Right. And after that time, you know, people from institute also started calling, coaching. President sir ka call aata hai mere khayal se. Nahin, so coaching institutes and all these people. Okay. President sir ka call baad mein aata hai when you go for award ceremony and all that. Right. So then you realize, achha, theek hai, rank bhi aayi hai. Rank bhi aayi hai. And honestly, tab tak bhi samajh mein nahi aata ki rank ki value kya hai. Right. बिकॉज कभी आई नहीं है, आपने कभी सुना नहीं है, exactly. आपने सिर्फ ये सुना है CA पास होते हैं, right. तो उसके बाद धीरे धीरे समझ में आता है कि रैंक की क्या वैल्यू है, राइट. सॉरी मैं बीच में रुकूं, बट आई कैन फील, जिस एनर्जी के साथ बातें बता रहे हो, आई थिंक यू आर फीलिंग नॉस्टैल्जिक, और वो सारा मूवमेंट रिवाइंड एक तरीके से हो जाता है, राइट. ग्रेट, तो ये तो हो गया, रैंक आया, काफी अच्छी फीलिंग, ऑब्वियसली बड़ा प्राउड फील हुआ, कॉन्फिडेंट फील हुआ. उसके बाद नेक्स्ट स्टेप्स आपने क्या लिए, मतलब क्या चीज़, अब जैसे एक हम ऐसा मान के चलते हैं कि देर आर स्टूडेंट्स जिन्होंने नवंबर 2018 में एग्जाम्स दिए, राइट, एंड उनका रिजल्ट अभी जनवरी में आने वाला है, तो आप उनको क्या गाइड करोगे कि क्या, मतलब जॉब सिलेक्शन कैसे करें, आगे क्या करें, क्या ना करें, आपकी आर्टिकलशिप ने क्या रोल प्ले किया, आपको जॉब्स के ऑफर कैसे मिले, ये सारी चीज़ें. सो जॉब ऑफर्स, फॉर्चुनेटली आई वॉज रैंक वन, सो आई हैड मल्टीपल इंटरव्यू कॉल्स. बहुत कॉल्स आए लोगों के, इंक्लूडिंग CA फर्म्स एंड इंडस्ट्री कैंपस. यस, कैंपस थोड़ा दूर था, बट व्हेन आई
had not got my results, तो मुझे ऐसा लगता था मुझे 20,000 की जॉब मिल जाएगी तो बस मेरी तो जिंदगी बन गई, मतलब 2005 में 20,000 इट मेंट अ लॉट टू मी, स्पेशली कैसी फैमिली से बिलोंग करते हो, कैसा बैकग्राउंड है, तो 20,000 की जॉब मिल जाएगी. आई यूज्ड टू टॉक टू माय मदर, मां 20,000 लाइफ सेट, बस अब कुछ नहीं करना लाइफ में, ना आप करोगे ना मैं करूंगी. एंड एक दिन घर पे मैं GMCS की कोचिंग में गई थी, GMCS आई वाज इन GMCS क्लासेस, मेरी मदर का कॉल आता है मुझे कि एक ना हिंदुस्तान लीवर कोई है, यू नो हिंदुस्तान यूनिलीवर उस टाइम पे हिंदुस्तान लीवर हुआ करता था, तो हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड से एक लेटर आया है, इसमें कुछ लिखा है पर 800,000 दिख रहा है. अच्छा. तो मैंने बोला ये मेरी मदर पढ़ी लिखी नहीं है, इनको समझ में नहीं आ रहा होगा. तो मैंने बोला छोड़ो, आई विल कम एंड सी. मैंने बोला मम्मा आके देख लूंगी, अब तो यहाँ पे मैं कुछ भी नहीं कर सकती, आकर देखती हूँ. अच्छा ठीक है. तो मैंने अपने फ्रेंड्स को बोला ऐसे घर पे कुछ तो लेटर आया है हिंदुस्तान लीवर लिमिटेड एंड ऐसे 800,000 बोल रही है मेरी मदर, तो मैं श्योर नहीं हूँ, मैं जाके देखूंगी. ठीक है. सो दैट वॉज द फर्स्ट official letter that I had got. That was not really a job offer. वो एक interview call था. कि आपको interview देने आना है, बॉम्बे आना है, ऐसे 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 process है हमारा और आपका salary package है 800,000. Now think of 20,000 which is 2-2.5 lakh. आप सोच रहे हो कि बहुत अच्छा होगा अगर मुझे मिल जाए and आपको एक letter आया 800,000 four times. You're out of the world. ये क्या हो गया मेरी जिंदगी में. And then you realize oh it hits you कि rank का फर्क पड़ा है. बाकी सब फ्रेंड्स तो वही हैं, वो 20,000-25,000 की जॉब पे खुश हैं हम. आई वाज आल्सो हैप्पी टू गेट दैट. एंड देन बहुत ऑफर्स थे फ्रॉम वेरियस डिफरेंट सीए फर्म्स. देन मुझे और भी ऑफर थे, टीचिंग के ऑफर्स थे. एंड देन आई हैड ऑफर्स फ्रॉम बुक पब्लिशर्स टू स्टार्ट राइटिंग बुक्स फॉर देम. अनएथिकल ऑफर्स भी थे टू से आप बुक मत लिखना, हम लिख देंगे, आप सिर्फ नाम दे देना. यू हैव टू बी वेरी केयरफुल स्पेशली एट दैट लेवल, यू नो, व्हेन यू आर स्टार्टिंग योर करियर. Right. And at one end, most of us come from a family financially बहुत strong नहीं है, तो एक वो initial जो attraction होता है पैसे का, कि यार कर लो, you know, इतने पैसे दे रहा है. एक चीज मुझे इसी में से एक चीज connect करी मेरे को, जैसे आप अभी बात बता रहे हो कि इनिशियल जो है बहुत हमें अनएथिकल ऑफर्स भी मिले. तो आजकल भी ऐसी प्रैक्टिसेस हैं कि रैंक होल्डर्स को खरीद लेना या बोलना हमारे पास पड़े. और एट द सेम टाइम रीना मुझे ऐसा लगता है if you got a rank and especially AIR1 you are representing a big institute. Yeah, and bolte na ki zyada you know it is like Miss India represents India for that year. Exactly. AIR1 represents institute for that 6 months. Exactly. To aapke upar responsibilities bhi aa jati hai, lot of responsibility. Aapka koi bhi word aap bolte ho, kuch bhi kahin bolte ho, to wo quote hoga fir har jagah pe. So this reminds me bahut sare institutes, I would not name them, right, unke bhi unethical offers the. Right. Aur kuch institutes jahan maine sirf एक बार ट्रायल क्लास ली थी, उन्होंने भी मेरा नाम छाप लिया टू विच आई वाज स्टिल ओके कि मैं गई तो थी आपकी क्लास में, चाहे मैंने एक ली चाहे दो ली चाहे एक महीना ली और छोड़ दी. बट देर वर इंस्टीट्यूट्स विच वर ऑफरिंग मी अ लॉट ऑफ मनी एट दैट टाइम. फॉर मी इट वाज अ लॉट ऑफ मनी जस्ट टू से एंड प्रमोट. मैंने यहाँ से कोचिंग की, मैंने ये सब किया. बट यू हैव टू बी वेरी केयरफुल, यू नो, यू कैन नॉट टेक रॉन्ग पाथ, यू कैन नॉट मिसगाइड पीपल जस्ट फॉर अ लिटिल मनी. मनी इज नॉट एवरीथिंग इन लाइफ. सीए कर लिया पैसा तो कमा लोगे, डिग्री मिल गई पैसा कमा लोगे, पैसे की चिंता अब छोड़ दो, अब तुम्हारी डिग्री तुम्हारे को पैसा कमा कर देगी. एथिक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. So this book writing, I told this guy, मैंने कभी बुक लिखी नहीं है, मैंने सिर्फ पढ़ी है, मैं लिख नहीं सकती. तो he said, आप लिखो मत ना, मैं हम लिखेंगे तो हम आपको सिर्फ नाम देना है. I said, sorry, my sanity is still there. I said, नहीं मैं नहीं लिख सकती हूँ. And then a lot of people came, मेरे इंस्टीट्यूट को नाम दे दो, हम सिर्फ आपकी फोटो छापेंगे, आपका इंटरव्यू छापेंगे, आप बच्चों को बोल देना. मैंने बोला नहीं सर, हमने पढ़ाई नहीं की आपसे, तो मैं आपको कैसे प्रमोट करूँ. आप हो गए बहुत अच्छे टीचर, लेकिन मैं नहीं कर सकती आपको ऐसे प्रमोट. ये रीना इतना बड़ा मुद्दा है ना, मतलब देखो आज से 13 साल पहले भी था और आज भी है. मतलब व्हाट टीचर्स आर डूइंग दैट, जैसे आपका ईयर बना गया तो आपका इंटरव्यू वो कर देंगे एंड दे विल नेवर से दैट रीना वाज नॉट माय स्टूडेंट. यस. सो पीपल विल थिंक ओके AIR1 वाज हिज स्टूडेंट और हर स्टूडेंट. आप स्टूडेंट्स को इनडायरेक्टली ऐसा एक रिप्रेजेंटेशन दे देते हो कि शायद यहीं से किया है इन्होंने, विच यू शुड नॉट. तो अनएथिकल प्रैक्टिस, फर्स्ट ऑफ ऑल कट दैट पीस. जॉब तो मिल जाएगी, अच्छी जॉब मिल जाएगी, नहीं मिलेगी तो अपना काम कर लेंगे. सीए के पास वो बेटर ऑप्शन है. इफ यू आर नॉट फाइंडिंग द जॉब विच यू वॉन्ट टू डू, यू कैन डू योर ओन स्टफ. आई विल हैव टू टेक दिस कॉल. प्लीज नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम. ओके, सो कंटिन्यूइंग आफ्टर द कॉल, के हम लोग बात कर रहे थे कि हाँ जैसे आपका रैंक आया
तो रैंक के साथ मुझे लगता है कि जितना अच्छा आपका रैंक आ रहा है उतनी ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपके ऊपर आ रही है। आई थिंक ये हम कन्वे करना चाह रहे हैं कि रैंक आने के बाद ऐसा नहीं कि आपने कुछ पैसे लेके किसी इंस्टीट्यूट को प्रमोट कर दिया या बुक राइटिंग वाली जो बात थी वो सब कर दिया। बहुत सारी फॉर्म्स भी ऐसी होंगी जो आपको कहेंगी आप कह दो आधी आर्टिकलशिप मेरे यहाँ की थी, दो महीने की थी, कह सकती हैं। पीपल कैन डू एनीथिंग एंड एवरीथिंग, तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल। देर आर पीपल, आर्टिकलशिप पहले, मेरी आर्टिकलशिप खत्म नहीं हुई थी, मेरी बाद में खत्म हुई, बट कुछ लोगों की आर्टिकलशिप पहले खत्म हो गई होती है, उनके पास भी आ जाते हैं लोग, तुम बोल दो मेरे यहाँ से भी ट्रेनिंग की थी, मेरे यहाँ से भी सीखा था। देर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट कम बैक, यू हैव टू बी वेरी वेरी पर्टिकुलर कि मुझे गलत नहीं करना है, क्योंकि आप आने वाली जनरेशन को पास ऑन कर रहे हो। आप अगर जाके बोलते हो मैंने यहाँ से कोचिंग की, अच्छा होगा इंस्टीट्यूट, बट मेरा एक्सपीरियंस नहीं है वहाँ का, हाउ कैन आई से दैट दिस इज अ गुड इंस्टीट्यूट अनलेस आई नो एंड आई हैव स्टडीड एट दैट प्लेस। एग्जैक्टली, मतलब आपने उस टीचर से कोई कनेक्शन भी हो तो भी एक बार को ना, शायद मैं ये कह सकती हूँ ये अच्छे टीचर हैं, ठीक है ये अच्छे टीचर हैं, आई नो हिम पर्सनली, बट मैंने क्लासेस नहीं ली, तो आई हैव टू बी क्लियर। मैं किसी को गलत नहीं बोलूंगी कि तुम जबरदस्ती क्लास लो यहाँ पे क्योंकि मैंने किया है। सी इट इज लाइक लेट्स से दीपिका पादुकोण नाउ, यू नो, बिग नेम इन इंडस्ट्री, if she tells someone ki maine yahan se modeling course kiya tha, exactly, you think most of us, the people who want to get into that industry will think deepika padukone ne kiya, wahi chalte hain, chalte hain, to wo galat impression kyun dena hai? Exactly. Okay, so rank aa gaya, hul se offer letter, interview call jise hum bolte hain, wo aa gayi, to uske baad kya hua, matlab next step, matlab hum sari journey janenge aapki detail mein, right. HUL का इंटरव्यू कॉल आ गया, फर्स्ट इंटरव्यू राउंड हो गया, एंड देन फर्स्ट इंटरव्यू राउंड क्लियर हो गया, नो, वहाँ पे जो बैठे थे ही वॉज ऑल्सो AIR 1, द वन हु टुक माई इंटरव्यू ही वॉज AIR 1, बट आई थिंक 95 or 92 बैच ही वॉज, एंड ही ऑलमोस्ट ऑफर्ड द जॉब टू मी वाइल वो फर्स्ट राउंड था, सेकेंड राउंड CFO लेते हैं, बट ही ऑलमोस्ट ऑफर्ड द जॉब सेइंग रीना आप, ये हमारा दिल्ली का ऑफिस है, आप घूमो, देखो कल्चर देखो, ये हमारा कल्चर है, ऐसे काम करते हैं अपना, यू मेक अप योर माइंड, यू नो हाउ यू वांट टू गो अहेड हियर। तो आई सेड ओके, आई वाजंट दैट मैच्योर टू आंसर हिम, आई सेड ओके लेट अस वेट फॉर द सेकंड राउंड एंड देन वी विल गो अहेड अबाउट इट, आई सेड ओके। आफ्टर दैट वी हैड कैंपस इंटरव्यूज इन द मीनवाइल बिफोर द सेकंड राउंड हैपेंड। तो कैंपस में देर वर कपल ऑफ अपॉर्चुनिटीज, द वन विच वॉज द मेजर वन, जो सबसे बड़ा हाईलाइट था वो सिटी बैंक, सिटी बैंक का कैंपस हुआ, उसमें GD हुआ, GD में एक राउंड टेबल था, मेरे पीछे वो बंदा खड़ा था, एंड ही वॉज ऑल्सो चार्टर्ड अकाउंटेंट, और हमें सबको बोला गया अपना इंट्रोडक्शन दीजिए, व्हेन आई वॉज गिविंग माई इंट्रोडक्शन ही एंड आई सेड AIR 1, इज लाइक विच रैंक यू सेड, आई सेड 1, सेड रैंक 1, आई सेड या, एंड देन आफ्टर दिस GD वॉज ओवर, the girl who was sitting next to me, she told me, jab tumne rank 1 bola na, uska pen gir gaya tha haath se. So rank 1 ka vajan jo hai wo itna hai, to wo dheere dheere realize hota hai ki mehnat karne ka phal tha, itni mehnat karne ka worth tha, that was the whole point. Exactly. No, and then city bank ka second round aa gaya, Bombay bula liya unhone, ho gaya interview wahan pe, and they offered me the job. Salary was 9 lakhs, 8 lakhs versus 9 lakhs is what you have in hand now, par 8 lakh ka final interview pending hai, aur it is not only about money but how do you decide, you know, which one, there is a bank, there is this FMCG company, you know, India's largest FMCG and India's one of the very good international bank, which is a good bank, good paymaster and good name in management and everything. How do you decide? No, then I started searching, I started talking to people to understand, you know, because at that time you may not know ki kya kya hota hai. Ab mujhe pata hai kaun si industry kaise chalti hai, but us time nahi pata tha ki mujhe bank jana hai ya mujhe FMCG jana hai, kaun si company mein jana hai. So ye do offer ke beech mein I had to decide, and then when I was talking to people, to mujhe pata chala ki bank ki job karoge to personal life bhul jao. अच्छा, यू नो, नॉट टू अंडरमाइन द जॉब ऑफ अ बैंक, बट दे से जनरली बैंक में देर इज लॉट ऑफ वर्क दैट यू हैव टू डू, इन फैक्ट इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ आवर्स दैट यू हैव टू गिव टू द जॉब, सो अ लॉट ऑफ पीपल टोल्ड मी कि भाई 12-14 घंटे बैंक जॉब में नॉर्मल है, बिकॉज यू आर नॉट इन अ ब्रांच सिटिंग एट द काउंटर की 6 बज गए क्लाइंट नहीं आएगा, चलो एग्जैक्टली, एंड डिफिकल्ट फॉर मी नाउ, सिटी बैंक इज बिहाइंड मी बोलो, एंड यूनिलीवर का फाइनल राउंड हुआ नहीं है, फॉर्चुनेटली आई हैड द नंबर ऑफ द गाय हु टुक माय इंटरव्यू, क्योंकि उन्होंने ऑलमोस्ट सेलेक्ट किया था तो मुझे अपना नंबर दिया, बोला कोई प्रॉब्लम हो बात करना, मैंने कॉल किया, मैंने बोला सर ऐसे ऐसे प्रॉब्लम है मैं क्या करूं, आई आस्क्ड हिम अपफ्रंट, यू वर वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, आई सेड दिस इज द सिचुएशन, व्हाट डू आई डू, ही सेड रीना
मैं भी पहले सिटी बैंक गया था. प्लीज डोंट टेक इट एज सिटी बैंक बैंक, बट राइट ही वाज जस्ट लाइक कि मैं भी पहले एक बैंक की जॉब में गया था. He was just sharing his experience. His experience. Right. He said it is not about any particular bank, but मैं भी गया बैंक, एक साल काम किया, मैं वापस यहाँ आ गया हूँ. Okay. And then he told me कि personal life यहाँ better है, वहाँ कम है, पैसे वहाँ ज़्यादा हैं. For sure, whole of your life maybe you will get more money there and not here. तो आप वैसे decide करो, वो factor ज़रूर रखो mind में. And the, in any case, now I go back and think the other factor that you have to think is कि मेरा interest कौन से area में है. Exactly. You know, मेरा interest बैंकिंग में है, कोर फाइनेंस में है, या मेरा इंटरेस्ट जनरल बिजनेस में है. यू नो एफएमसीजी इज अ जनरल बिजनेस. व्हेन आई गॉट इनटू यूनिलीवर आई डिड वन ईयर ट्रेनिंग देयर. सो हम लोगों को पूरा एक साल ट्रेनिंग था, हर डिपार्टमेंट की ट्रेनिंग है. एंड देन हर डिपार्टमेंट की ट्रेनिंग के बाद आपको एक डिपार्टमेंट दे दिया जाएगा टू मैनेज. यू विल बी अ मैनेजर स्ट्रेट अवे एट अ वेरी गुड पोजीशन. बेसिकली इफ आई एम नॉट रॉन्ग, आप थोड़ा सा एमबी वाला प्रोफाइल में आ जाओगे रादर देन सी वाला प्रोफाइल. सो व्हाटएवर ग्रूमिंग वाज लेफ्ट हियर वाज डन देयर इन वन ईयर. इन वन ईयर ट्रेनिंग, दैट वाज नो थियोरेटिकल ट्रेनिंग. इट वाज ओनली 6 weeks ऑफ आई एम बैंगलोर थियोरेटिकल ट्रेनिंग. रेस्ट ऑफ ऑल इज ऑन द जॉब ट्रेनिंग. तो आपका एक मेंटोर होगा जो आपको बोलेगा ये प्रोजेक्ट करो, आपको प्रोजेक्ट देगा. आपका एक फैक्ट्री स्टिंट होगा, ब्रांच स्टिंट होगा, प्रॉफिट सेंटर, दे विल इवन सेंड यू फॉर सेल्स. आपको एक पूरा उन्होंने बिजनेस सॉफ्ट पूरा बिजनेस समझा दिया आपको एक साल में. राइट. इस एक साल में आपने ये भी डिसाइड कर लिया यार मुझे ये एरिया ज्यादा अच्छा लग रहा है या ये एरिया ज्यादा अच्छा लग रहा है. राइट. एंड देन यू कैन चूज and they give you job accordingly basis your skills. Right. And Unilever, the best part was with FMCG companies it happens har do saal mein job change hota hai. You move to different roles. In my 7-8 years I did 4 roles. Okay. And you really have a lot of authority. Right. And exposure bahut acha, exposure bahut acha mil raha. Pura business samajh gaye aapke business chalta kaise end to end, kahan se raw material aa raha hai aur kahan consumer ke paas ja raha hai, kaise marketing ho rahi hai, advertisement ho raha hai. You understand the whole business. Right. So you have to take into consideration that fact also, मुझे कौन सा business पसंद है. Okay. You know, number of hours, it's okay. You know, एक time के बाद वो, हाँ, मतलब दो घंटे ऊपर नीचे, it's okay. दो घंटे ऊपर नीचे, it's okay. Right. So, for me, at that time, the criteria was this, कि कम salary है, ठीक है, but this is how it is. And then, I was also excited by this, कि बहुत job changes है, interview, training है एक साल की. Right. Then I chose this one. मैं ये सोच रहा हूँ, मतलब जो मेरा thought है, please मुझे correct करना, एक holistic approach वहाँ पे मिल जाएगी आपको HUL में, जबकि सिटी बैंक में मुझे लगा था कि आपको शायद एक profile, एक profile में limited रख देते हैं. शुरू से आपको एक profile मिलता है manage करने को. I don't know how it happens now, but normally banking sector में ऐसे होता है, एक job मिल जाती है and you keep doing it. Right, right, right. अच्छा मुझे एक बड़ी important बात पूछनी है आपसे. आपने जब 8-9 lakh बोला, 8-9 lakh का पैकेज, मतलब एक 8 lakh का, एक 8 lakh का था, एक 9 lakh का था, ये उस टाइम के हाईएस्ट पैकेजेस में से था. हाईएस्ट पैकेजेस. अच्छा आज देयर वर सम, सॉरी देयर वर सम हु गॉट मोर, बट जनरली दे वर लाइक दुबई एंड ओमान, वो ओलाम वाला, हां वो सब, राइट राइट, हां वो थोड़ा ट्रिकी वाली था सिचुएशन. राइट. सो यहां पे पता है मैं क्या चीज हाईलाइट करना चाहता हूं, ना मुझे नहीं पता भी आप कितना टच में हो इन सब चीजों से, बट अभी जो एवरेज सैलरी है ना, दैट इज अराउंड 7-8. हां होगी ना, बिकॉज़ ये वाला जो पैकेज है अभी वो 22-24 लाख पे पहुंच गया है. राइट. और अभी मैं आपको बता दूं कि ये पैकेज तो बच्चा सोच नहीं रहा है, मतलब जैसे आपके टाइम में बहुत कम लोगों को मिला, बहुत कम लोगों को मिला था. एंड जो वर्ड्स आपने बोले, मतलब मैं ये कर रहा हूँ, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि 13 साल में कुछ बदला है कि नहीं बदला है. आज भी बच्चा 25-30 हज़ार की जॉब सोचता है एंड ही फील सेटिस्फाइड. आज भी आप 13 साल पहले सोच रहे हैं, तो मतलब ये सीए स्टूडेंट को अपना विजन मेरे ख्याल से बढ़ाना चाहिए यार, लेकिन उस विजन बढ़ाने के लिए थोड़ी मेहनत भी करनी चाहिए. सो वन की थिंग टू इट इज पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, जो हम लोग बहुत कम ध्यान देते हैं. राइट. हम जनरली, बिकॉज one of the biggest difference in MBA and CA, I don't want to compare, we are nowhere comparable to each other, but just that har koi compare karta hai, and I have spent whole of my career in Unilever with MBAs around me. Right. The biggest difference was, wo log wahan 2-3 saal reh kar padhte hain, to they learn a lot of things when they stay there. And hum kitabon mein hi, hum sirf kitab mein reh jate hain, apne ghar mein rehte hain, individually padhte hain, na hum bahar nikalte hain, na hame bahar pata hota hai kya ho raha hai. Exactly. Hamara institute ka setup aisa hai, which is just little different structure aisa hai, but just that आपका सीए हो गया, आपके पास 2-3 महीने तब भी होते हैं, एग्जाम हो गए, सब कुछ हो गया, एग्जाम से रिजल्ट के बीच में 2 महीने तो है ही हैं आपके पास. आप उस टाइम पे अपनी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए काम कर सकते हो. वन ऑफ द गुड वे ऑफ डूइंग इट इज रीडिंग अ लॉट ऑफ बुक्स. हम बुक्स तो अपनी टैक्स के अलावा तो हम और बुक जानते ही नहीं है, मैं भी नहीं जानती थी. एग्जैक्टली बात मैं कह के थक गया हूँ, मतलब मैंने कई बार इस पर वीडियोज बनाए कि गो एंड रीड सम बुक्स, क्योंकि उससे मतलब मैं सोचता था मुझे स्टीव जॉब्स से मिलना है, बट ही इज नो मोर. एटलीस्ट मैं उसकी बुक पढ़ के ग्लिम्स, कोई भी टॉपिक पढ़ो, इवन इफ यू लाइक लव स्टोरीज, प्लीज रीड दैट. यू नो यू विल गेट दैट लैंग्वेज, यू विल नो व्हाट इज हैपनिंग इन द वर्ल्ड आउटसाइड,
यू विल गेट दैट कॉन्फिडेंस. इवन नाउ मेरे फोन में दो तीन बुक्स रखी रहती हैं, कभी भी टाइम मिले पढ़ लो. एवरी डे इवन फ्रॉम अ लव स्टोरी यू लर्न अ लॉट ऑफ थिंग्स कि क्या कैसे करना है, कैसे एक्सप्रेशन लैंग्वेज वोकैबुलरी इंप्रूव्स अ लॉट. ये जो हमने बात करी कि 25,000 आज भी बच्चा 25,000-30,000 सोच रहा है, बिलीव मी सोच रहा है. जो कि आपके हिसाब से देखा जाए तो आप उस समय 20,000 सोचे थे, चलो समझ आता है 2005 में 20,000 बहुत होते थे 13 साल में 3 times हो गया ऑलमोस्ट इन्फ्लेशन. ये चीजें हमें समझनी है कि हमें अपने वर्थ अच्छे से लगानी है, मेहनत करनी है. लेकिन उसके लिए अगर हम जाएंगे, हमने आर्टिकलशिप भी नहीं की, हमारी पर्सनालिटी भी नहीं है, हमने सिर्फ पढ़ पढ़ के पेपर पास किए, तो कोई जॉब नहीं देगा. एज अ सीए मैं भी नहीं दूंगी अपने यहाँ पर जॉब. मैं बोलूँ मेरी फर्म में मैं जॉब दूंगी, नहीं दूंगी. बोलूंगी यार कुछ आता ही नहीं है किस बात के 50,000. चाहे फिर आपका रैंक भी हो तब भी नहीं मिलेगा रैंक. मेरे इंटरव्यूज में रैंक वॉज ओनली एन एड ऑन, राइट? इट वॉज नॉट लाइक कि रैंक आ गई तो जॉब मिल जाएगी, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है. HUL ने ये नहीं देखा कि AIR-1 बैठा है, HUL ने देखा कि AIR-1 भी है. HUL सिर्फ रैंक होल्डर्स को ही बुलाता है, तो सारे 50 जो लोग थे सब रैंक होल्डर्स ही थे. आपकी फाइट भी अपने बराबर वालों से ही थी, वो दो नंबर आगे पीछे. इट इज जस्ट अ मैटर ऑफ लक एक्चुअली. सो सेकंड रैंक वाले के हो सकता है 4 नंबर ही कम हो, इट्स मैटर ऑफ लक. राइट राइट राइट. तो वो कॉम्पिटिशन अपने बराबर वालों से था, बिना रैंक वालों को जॉब नहीं, इंटरव्यू नहीं था. इंटरव्यू में भी इवन इन सिटी बैंक दे वर प्रेफरिंग. एक और भी मैं आपको इसमें बात याद आई, आजकल बिरला वाले जो हैं वो भी रैंक होल्डर्स को स्पेशली बुलाते हैं. उनका एक लेटर आता है, उनका भी वैसे लेटर आता है, वो आ जाता है 6 महीने का कि आपके हम ट्रेनिंग कराएंगे एंड देन सिलेक्शन करेंगे. तो एक बात तो पक्की कि रैंक के प्रिविलेज हैं, बट उसको आप ये नहीं कह सकते कि रैंक आ गया तो मैंने पढ़ाई, मैंने अपने आर्टिकलशिप नहीं करी तो मैं चिल मार सकता हूं, ये मेडल तुम्हें ले जाएगा जॉब पे, ऐसा कुछ नहीं है. Exactly. जिसे काम कराना है वो काम की कैपेबिलिटी भी देखेगा आपकी. राइट. ओके, सो नेक्स्ट स्टेप HUL में अब हमारी सिलेक्शन जो है हो चुकी है, मतलब पूरी मूवी आपकी चल रही है इस समय, राइट? HUL में सिलेक्शन, उसके बाद देन दिस गाय टोल्ड मी कि हाँ ठीक है मैं, आप बता दो मुझे. ऐसे ठीक है, पर मेरा इंटरव्यू में बहुत दिन बचे हैं सेकंड राउंड में यूनिलीवर के, आप थोड़ा जल्दी करा दो सो दैट ऐसा ना हो मैं सिटी बैंक को मना करूं और इधर भी नहीं हो. राइट. ऐसा ठीक है, तो उन्होंने मेरा इंटरव्यू जल्दी करा दिया. राइट. बॉम्बे में इंटरव्यू हुआ एंड दैट CFO, आई आस्क्ड हिम कि सर आप मुझे थोड़ा जल्दी बता देंगे तो इजी होगा बिकॉज मेरे को सिटी बैंक वालों को आंसर देना. इज इट थोड़ा जल्दी? एंड आई वाज लाइक मुझे लगा मैंने कुछ गलत बोला. इज इट नहीं रीना, 5 मिनट बाहर बैठो अभी बता देते हैं. सो 5 मिनट्स एंड आई गॉट दैट लेटर इन माई हैंड, यू आर सेलेक्टेड एंड यू कैन जॉइन अस ऑन सो एंड सो डेट. आई वॉज आउट ऑफ द वर्ल्ड एट दैट टाइम, सो वाइल आई हैड द अदर जॉब इन हैंड. Right. But you know this is something what I was aspiring for, ki nahi mujhe ye wali karni hai, this one is how I want package. To yeah right. at that time right. Abhi bhi ITC wagera jo aate hain jo aap bata rahe ho 24 lakh ka package ho gaya, ab wo mere khayal se ITC aur aisa hi ho gaya. Haan, Unilever shayad abhi bhi campus mein nahi aata, wo sirf rank holders ko special call karte hain ye log. Time hum is baat ko push karte rahe ki rank ke sath sath personality, yes for sure, knowledge, exposure, ye sab cheeze bhi chahiye, sab cheeze chahiye aapko. It is, as I said, this medal may be a gateway to only interview and not ahead. Right. Unilever mein sirf interview ke liye medal chahiye, right. Ya rank chahiye, uske aage nahi hai iska kaam. Unilever is not going to select 50 rank holders. Haan. Aur 50 mein bhi generally there are 55, kyunki wo double wale bhi hote hain. There are generally 50-55 people. ओके, सो यूनिलीवर का वर्क एक्सपीरियंस अगर आप कुछ बताना चाहें तो कैसे वहाँ पे अपने, आपने बोला 7-8 साल आप वहाँ पे रहे यूनिलीवर में, कैसे ग्रोथ रही? थोड़ा सा अनएथिकल है बट अगर आप थोड़ा सा मॉनिटरी टर्म्स में बच्चों को मोटिवेट करना चाहेंगे कैसे ग्रोथ उसमें रही? आई नो इट्स अ टफ क्वेश्चन, टफ क्वेश्चन बट आई विल जस्ट शेयर, हां थोड़ा शेयर करूंगी मैं कैसे होता है, जस्ट फॉर द मोटिवेशन, यू नो स्टूडेंट्स, आई गेट इट. तो ये जो सैलरी पैकेज है ये सिर्फ ट्रेनिंग पीरियड का है. Okay. तो हम इसे बोलते थे हनीमून पीरियड है. एक साल में पहला एक साल ट्रेनिंग का, आप एंड यू आर गेटिंग पेड फॉर ट्रैवलिंग, ट्रेनिंग एंड एंजॉयमेंट आल्सो. तो हर 2-2.5 महीने में आप नई लोकेशन पे जाओगे. okay. मैंने पूरा इंडिया घूमा ऑलमोस्ट. okay. कोई फैक्ट्री उत्तरांचल में वहाँ गए, बॉम्बे की ब्रांच गए, यू नो, एंड देन दिल्ली ब्रांच में आए, देन इंटरनेशनल स्टिंट होता है, एक थाईलैंड गए, 2 महीने आप थाईलैंड में रहोगे, ट्रेनिंग करोगे, घूमोगे फिरोगे, अलाउंसेस मिलेंगे. इट इज अ ड्रीम कमिंग ट्रू. आप सीए हो, आपने आर्टिकलशिप करी है अपने घर के पास में, आप पूरी जिंदगी घर से बाहर निकले नहीं हो. इट इज लाइक अ होल वर्ल्ड दैट कम्स अप टू यू, यू नो, यू सी दैट इतनी दुनिया में ये सब भी है. right.
And then when you are on this training, you learn a lot of things. Not only on the job, but off the job also. Because your friends are different cultures, different areas. Your friends are MBAs, your friends are CAs. Your friends are like that, who have very अच्छे से ग्रेजुएशन कर ली थी एंड हेंस दे हैव कम टू दिस. देयर आर दोज पीपल एलएसआर से ग्रेजुएशन की, स्मार्ट बच्चा है, आ गया, सेलेक्ट हो गया थे हमारे बैच में, सेम पैकेज, एवरीथिंग सेम. सो देन एंड देन देयर आर आईआईटी इंजीनियर्स. सो यू ऑल ऑफ देम टुगेदर डूइंग सिमिलर ट्रेनिंग. कुछ कुछ स्टिंट में कोई फ्रेंड साथ आ जाएगा, कुछ में कोई आ जाएगा. सो आई लर्नड अ लॉट ऑफ थिंग्स. आई स्टार्टिंग फ्रॉम प्रेजेंटेशन स्किल्स टू एक्सेल टू यू नो हाउ फैक्ट्री वर्क्स, हाउ अ ब्रांच वर्क्स, हाउ कॉस्टिंग हैपन्स, हाउ इंटरनेशनल थिंग्स हैपन. And in the meanwhile, there was also a stint called rural stint or CSR stint, you call it. So Unilever is very good at doing social responsibility and social service thing. So I went to a rural stint also. After this training, I got placed as a manager, which was a sales accounting manager, they used to call it. And then when you are confirmed after 15 months, one more big thing here is after that 12 months training and 3 months on your first job. After that, there is an interview that happens. Second round of interview. That is called a confirmation interview. Ki theek hai, tumhe interview mein theek kiya tha. Theoretical knowledge ke base pe tumhe thodi job mili thi. And training is done now. Training is done. Ab aap kya kar rahe ho? Kuch logon ko us time pe bhi mana kar diya jata hai. Ki aapne, you don't stand up to the expectations and sorry. So after 15 months, there is again an interview. तो ऐसा नहीं है कि रैंक आ गई तो चलो हो गया सब कुछ, या आपने सीए कर लिया, गेटवे, बस तुम्हें बुला लिया किसी ने कि तुम भी हो यहाँ पर. बट अदरवाइज भी आई थिंक ऑल इंडस्ट्री, आपने सीए कर ली और आप इंटरव्यू भी क्रैक कर लिया आपने थ्योरेटिकल नॉलेज के बेस पे, और आप जाके काम नहीं करोगे तो नो वन इज गोना कीप यू. तो 15 मंथ्स बाद आपका दोबारा इंटरव्यू हुआ. सेम सीएफओ, स्मार्ट सीएफओ, ही रिमेंबर्ड अ लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम माय फर्स्ट इंटरव्यू. ही आस्क्ड मी अबाउट ऑल दोस थिंग्स. And I was confirmed. So thankfully, I was doing better. So I was confirmed then. But a few people were asked to leave even at that time. That will be very, you know, shocking to them. But you know, generally, मेरे को ऐसा लगता है आपका अपने आप से अच्छा जज कोई नहीं होता. आपको पता चल जाता है कि यार ये ठीक नहीं चल रहा है, गड़बड़ है. अनलेस आप बिल्कुल लेथार्जी को काम करना ही नहीं चाहते, आपको जनरली पता चल जाता है कि यार ये गड़बड़ हो रहा है, मुझे ठीक करना पड़ेगा कुछ. And then you start working. अगर फिर उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा. Okay, तो उसके बाद जो मैं बात कर रहा था, उसके बाद क्या आपका जो package रहा इस दौरान में 7 to 8 years में, कैसे-कैसे बढ़ा और क्या packages मिले? So on confirmation, my package was increased to I think 12. I am not sure. 40-50% jump था, first time का होता है. And then you know every year there is that basic increment that happens, which is inflation linked and all that, and your grade linked. You know. आपका ग्रेड कैसा है, आपका परफॉर्मेंस कैसा है बेसिकली. सो इट वेरीज फ्रॉम 8% टू 15-16%. दैट इज हाउ. बट आफ्टर 2.5 years आई मूव टू द नेक्स्ट रोल इन द सेम ग्रेड. यू मूव टू द नेक्स्ट रोल तो थोड़ा सैलरी उससे भी बढ़ जाता है. सो आई डिड वेरीड रोल्स. यू विल बी सरप्राइज, आई डिड रीजनल लॉजिस्टिक्स मैनेजर रोल ऑल्सो. सो इट वॉज अबाउट मैनेजिंग द डेपोज, वेयर हाउसेज, लॉजिस्टिक्स, द होल पार्ट, हाउ स्टॉक मूव्स फ्रॉम हियर टू हियर एंड how a stock movements happened, doing all this. Right. It was by choice. I got into that role. I wanted to do that. And you know, at times, at night, so warehouse mein kaise hota hai? Warehouses mein you have to write the phone number of the manager also. Ki kisi ko koi problem hai, koi tang kar raha hai, toh they can call. Generally, they write landline number. Mera kisi ne mobile number dal diya. Aur raat ko 12 baje, madam, ye truck khali nahi ho raha hai. So, those are the kind of experiences. Right. There were warehouses where there were no washrooms for ladies because they are all men warehouses. Now, there are different things that happened, but it was a good exposure. So, after my that stint, I did a small stint for GST. At that time, GST was about to come but didn't come. So, for 6 months or so, I did a project on GST, but we realized it isn't working. Government is still sleeping on it. Let's just move on. And after that, I was due for my maternity break and all that stuff happened. I took a break for 6 months. They give me, Unilever gives a leave for 6 months. So I took that break of 6 months. And then I joined back. My last job on in office was regional finance manager. I will tell you only the salary at the end. You know, I know you're looking at that. But I will tell you end salary kahan thi 7 saal ke baad. Little suspense on that. Right. Okay.
So then I moved to this role called regional finance manager, which is a big role that way. Okay. So in the branch, you are the finance head then. Okay. You head the whole accounting, finance and everything. And so business region, partnering. What we define the North region. The North region. North region, the whole sales and everything that happens in North happens through that branch. Okay. So I did that role. And then I wanted to switch to a part-time, a work-from-home kind of a thing to give time to my son. He wasn't really doing well in his health and all that. Okay. So I asked for that and I got it fortunately. I got a part-time role, work from home. Okay. In HUL. In HUL, yes. Great. So, see, again, it depends how you perform. If you're not performing, they'll say, sorry, humare paas kuch nahi hai. Right. Which is like saying, chalo, tum jao. Haan, jana to jao, koi farak nahi. Haan, matlab they are happy ki ja hi rahe ho. Achha hai, mujhe bolna tha, tum jao. Right, right. If you are a good resource, people stop you. You know, they give you anything and everything as per your needs. So I was lucky to get that. I got work from home project morning 8:30 to 2:30 is 8:30 to 2 or something. I used to work. 2 baje ke baad mujhe koi call nahi aata tha, koi mail nahi aata tha. Galti se koi call bhi aata tha to bolte hain, I'm really sorry. You know, that is how it used to happen. But then I realized my own mind was like, ki agar kaam bacha hai to mujhe neend nahi aayegi. Right. और जॉब में तो ऐसा होगा नहीं कि काम बचा नहीं है आपके पास. एंड चार्टर्ड अकाउंटेंट्स आर लाइक दिस ओनली. लाइक दिस ओनली. थोड़ा बहुत सीए काम कर रहा है उसको लगता है काम नहीं बचना. काम नहीं बचना. फिनिश इट, फिनिश इट, फिनिश. तो मेरा पार्ट टाइम में भी आई रियलाइज्ड आई वाज वर्किंग टिल इवनिंग. राइट. मुझे ऑफिस से फोन नहीं आ रहा, मुझे प्रेशर नहीं है, बट मैं कर रही हूँ काम अपना. कॉन्शियसनेस है कि भाई करना है. तो फिर आई रियलाइज्ड कि दिस इज नॉट वर्किंग और फ्रस्ट्रेटिंग हो गया मेरे लिए. मैं घर पे बैठी हूँ और बच्चा रो रहा है और मैं काम कर रही हूँ. यू नो, इट वाज ऑल द मोर फ्रस्ट्रेटिंग. आप नहीं हो तो इट्स ओके. एंड देन आई थॉट दैट आई विल जस्ट टेक अ ब्रेक ओनली और मे बी डू माई ओन थिंग वेयर आई वर्क ओनली टिल व्हाट आई कैन. जितना मेरे पास समय है. हाँ, मेरे को वो वाला नहीं चाहिए. एंड दैट इज व्हेन आई आस्क्ड फॉर करियर ब्रेक. I said, give me a career break. I want to decide what do I want to do. I'm not sure how things will move. So this happened in 2000 and? Around 2013 or something. Yeah. I will tell you what I did in that career break also, because I got projects from Unilever again and I did a lot of stuff there. So the package at that time was around, it was around 40. 40 like. But I was due for my next promotion after that. And the package would have moved around 52, 53 lakhs. Right. See, मैं ये क्यों जानना चाहता था, इसके पीछे दो कारण. एक तो obviously हमें पता चलना चाहिए कि जो CAs हैं, जो top level पे काम कर रहे हैं, what they are getting. दूसरी बात बताए क्या है रीना, एक ना एक मार्केट ना बड़ी अजीब सी चीज है. यहाँ पे अफवाहें उड़ती है, 80 lakh का पैकेज है, 90 lakh का पैकेज. मतलब रियलिस्टिक फिगर जो है ना, वो किसी के पास है ही नहीं. पर वो जो 80 lakh का पैकेज होता है, वो ऐसा होता है कि आपको जाके उस कंट्री में रहना है और वहां का खर्चा भी करना है. आप उस डॉलर को इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करके बोल देते हो, दैट इज नॉट फेयर. राइट, दैट इज नॉट फेयर, क्योंकि वहां पे फिर खर्चा भी वैसा है ना, डॉलर्स में खर्चा है. नहीं, इंडिया में भी आप किसी पूछोगे ना टॉप चार्टर्ड अकाउंटेंट सैलरी है, तो दे विल कोट एनीथिंग. नो, एज ऑफ नाउ इफ यू आस्क मी, पीपल हु आर सीनियर ऑफ माय सेम बैच आर वर्किंग एट 85-90 lakhs, अ लॉट ऑफ देम. वो एक्चुअली रियलिस्टिक फिगर है ना. यहां पे क्या है कि कल जॉब लगी, आज उसका पैकेज 80 lakh है, तो वो थोड़ा अनरियलिस्टिक है. तो अगर आप मतलब, और यहाँ पे मैं दो तीन बातें आपसे करना चाहता हूँ. पहली बात जो मैंने देखी कि आप 7-8 साल एक कंपनी के साथ टिके, यू स्टेड देयर, मतलब आपने बोला कि मैं यहाँ रहूंगी. आजकल का सीए कह रहे हैं ना कि जॉब हॉपिंग, मतलब 2 months, 3 months, 6 months, 1 साल तो मैक्सिमम है. 1 साल में तो उसे पेट यार, ग्रेचुटी से पहले तो जाओ मत. 5 साल तो कम से कम करो, ओनली देन यू स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग बिजनेस एंड पीपल स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग यू. रेपुटेशन कैसे बनाओगे? right, कोई पहचानेगा ही नहीं. नई जॉब में जाओगे, वो पहचानेगा ही नहीं आप कैसा काम करते हो. फिर 1 साल अपने आप को सेट करोगे, समझाओगे और फिर आगे जाओगे. यार मैंने 5-7 साल काम किया और फिर बोला मुझे ब्रेक चाहिए, मुझे घर से काम चाहिए, तो मिला. मैं पहले साल में बोलती तो मुझे भी कहते मैडम नमस्ते, आप चलो अपने घर जाओ. ये बात समझने की जरूरत है. एक थोड़ा सा कॉन्ट्रोवर्सियल इशू, आपकी जो मैंने पूरी स्टोरी या जो भी आपका मैंने लाइफ एक्सपीरियंस अभी देखा, उसमें कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगा रही ना कि बीइंग अ गर्ल और अ वुमन, ये कहीं चैलेंज बना हमारे लिए. जैसे आपने मैटरनिटी लीव ली, उसके बाद भी आपको लगता था कि मुझे बच्चों का ध्यान रखना या जो भी चीज़ें थी. मुझे ऐसा लगता है कि अगर आज आप HUL में होते, तो जैसे आपने बताया कि 85-90 का पैकेज है या आगे, दिस इज अप टू यू, इफ यू वॉन्ट टू आंसर इट आंसर इट, अदरवाइज जस्ट इग्नोर इट. मुझे ऐसा लगा कि गर्ल्स के लिए और फीमेल्स के लिए एक देयर इज अ चैलेंज के उसे, और हम उसे कैसे कैटर कर सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली आपके भी एस्पिरेशंस तो है ही ना कि आपने मैं अगर और HUL में काम करती हूँ बहुत आगे जाती, और स्पेशली जो गर्ल्स सीए कर रही हैं उन्हें कई बार फेस करने को मिलता है कि दे हैव सर्टेन रिस्ट्रिक्शन कि आप ऑडिट पे इधर नहीं जा सकते या बहुत सारे तरह के रिस्ट्रिक्शंस होते हैं. तो उसको आपने कैसे देखा और क्या मैसेज देना चाहोगे यहाँ पे? सी, व्हेन आई वाज स्टडीइंग आई हैड अ चैलेंज. मेरा सीएस स्पेशली, आई एम अ कंपनी सेक्रेटरी एज वेल. ओके.
सीएस की कोचिंग में स्पेशली बहुत प्रॉब्लम थी, इतना पैसा था नहीं कि प्राइवेट कोचिंग करे. करनी इंस्टीट्यूट की कोचिंग है, कालका जी से जाना है आपको पटेल नगर, 7 बजे क्लास शुरू हो जाएगी और विंटर्स में क्लास होगी मॉर्निंग. और मैं सुबह 5 बजे बस में जाती थी, बस मैं, ड्राइवर और कंडक्टर, 3 of us इन द बस. थैंक्स कि उस टाइम सोशल मीडिया इतना नहीं था कि हम रोज ऐसी खबर सुनते और डरते डरते थे, बट फिर भी इतना डर नहीं था. तो वो वाला एक टाइम मेरे लिए चैलेंजिंग था. देन अगेन सीए की कोचिंग शाम को जो होती थी, लेट इवनिंग, बसेस में घर आना. आई थिंक इंडियन मेंटेलिटी ऑफ पीपल ट्रैवलिंग इन बस, दोज पीपल हु ट्रैवल इन बस और एनी पब्लिक ट्रांसपोर्ट, दे फाइंड इट देयर राइट टू डिस्टर्ब अ वुमन हु इज स्टैंडिंग देयर. It was really horrific to travel in those buses, but I couldn't afford to go in an auto, or metros were not an option at that time. So that was a challenging thing. Fortunately, my parents never stopped me ki nahi raat ko late ghar nahi aaoge, aap 10 baje class se ghar nahi aaoge. They never stopped me. Jahan bhi class hai, jao. In fact, shuru mein ek do classes meri mother jaati thi, chalo main chhod ke aati hu, bus route dikhaya aati hu, aapko bataya aati hu. So I was fortunate ki ghar se pura support tha. But this outside thing didn't support that much. But now you have a lot of things to complain and talk about and shout about and all that. At that time, we didn't have that much. It was just like kisi ki sympathy pe chal baith ja yaar, koi to bacha lega, tumhe koi problem hogi to. My God, matlab this is a... It used to be scary at times, you know. It is scary. Bas mein aap 3 logo, 4 logo and you are the only one who's a woman early in the morning. रोड पे भी कोई नहीं दिख रहा है. तो ये चैलेंजेस आए जो आई थिंक आज कम हो गए हैं क्योंकि मेट्रो भी है दिल्ली में स्पेशली. मेट्रो भी है और अगर मैं बोलूंगा कि कुछ ऐसे इंस्टेंसेस बढ़े हैं जो गलत इंस्टेंसेस हैं, लेकिन एट द सेम टाइम अवेयरनेस भी बढ़ी है. यू हैव सीसीटीवीज एट मोस्ट ऑफ द प्लेसेस नाउ, यू हैव मेट्रो, यू हैव उबर, ओला, यू हैव इंटरनेट ट्रैकिंग, सेल फोन ट्रैकिंग, एवरीथिंग. वो सब हमारे पास नहीं था उस टाइम पे. सो दैट वॉज दैट पीस. नाउ कमिंग टू द जॉब, अगेन इट वॉज माई ओन डिसीजन टू लीव द जॉब एंड मूव इन टू अ डिफरेंट थिंग. सो अगेन आई वॉज लकी, I had a good family support system, I think, which any successful women will need. You know, unless you have a good family support system where your mother-in-law, mother, husband, father-in-law, whosoever, like it your, can be husband also. Like your parents said, ke, aap classes karo, koi dikkat nahi. Koi dikkat nahi hai. Aise hi meri job mein bhi, my mother-in-law and my mother, they were happy to manage my son. And they were like, tum job karo, chinta chhod do, hum manage karenge. It was my own emotional quotient, which was too much, and I wanted to give my own time to the son and family. That is why I took this decision. But I had family support, and I think for most of the women, they need this support. Not everyone gets it. Touch wood, I was lucky I got it. People don't get it. So one is your own emotions, which are little more for women than men. You know, not to undermine your emotions. But generally for kids, we are more emotional than a man is. And then that family support system. These two things. Family support is the must. If you don't have it, you cannot. Because... हमारे इंडिया में इतने सेफ प्ले स्कूल और क्रेशेज एंड देन मेड्स इज आर नॉट दैट सेफ येट. वाइल अब तो कॉर्पोरेट्स में भी डे केयर फैसिलिटी एंड एवरीथिंग इज देयर, एट दैट टाइम इट वाजंट. ओके, नो, बट इट वाज माय ओन डिसीजन एंड चॉइस. नो वन फोर्स्ड मी, इवन एट माय होम फैमिली एंड दे वर ओके फॉर मी टू ट्रैवल. यू नो, आई वाज ट्रैवलिंग सिंस द टाइम माय सन वाज 6 months ओल्ड एंड आई केप्ट ट्रैवलिंग. दे वर ओके, 2-3 दिन, एक एक हफ्ता जाके आई मैं. आई बिकॉज़ प्रोफाइल ऐसा है कि इंडिया में या आउटसाइड इंडिया में जाना ही जाना है. आई डिड अ लॉट ऑफ ट्रैवल्स, यू नो, लॉन्ग लॉन्ग ट्रैवल्स आल्सो. 1 week के लिए मेरे को जिम्बाब्वे जाना है, मैं 1 week चली गई. Ego. Right. I don't know where does it come from. Right. But people feel ki achha, I am a man and I have to earn and I will go out. Right. You know, how can I sit at home? That mentality has to go. Right. So this reminds me of a funny incident. So mine was a love marriage. Okay. That is another motivation. So we met in GMCS, by the way. So what happened when we got engaged and the news was out? A lot of people told my husband, first rank se shaadi kar raha hai, pagal ho gaya kya? That's strange. You know, it's like that. Pagal ho gaya kya tu? Pata hai, jyada salary kamayegi, roj ladai karegi. How is this, yaar? It has to be what you do as a family. You have to think as a family. Balki ye thought mind mein rahega, toh zyada ladai hogi. Mujhe aisa lagta hai, ye thought mind. And my husband said, yaar, koi fark nahi padta mujhe, please. Right. You know, and you won't believe, it wasn't even a year, he was earning much more than what I was earning.
सो कॉम्प्लेक्स आपको हो गया कि मैं नहीं, मुझे कॉम्प्लेक्स नहीं हुआ. आई ऑलवेज थॉट इट्स एज अ फैमिली, व्हाट डू वी डू, इट इजंट अबाउट मी और हिम, इट इज एज अ फैमिली. इवन टुडे इट इज लाइक दैट ओनली फॉर अस, एंड दैट इज द गुड थिंग के हम लोगों को भी, चाहे वो मेल्स हैं फीमेल्स, सबको अपनी ईगो ईगो जैसी चीज ही क्यों है, चीज क्यों है. यू हैव हुसोएवर इट इज इन योर फैमिली, योर मदर, योर फादर, योर kids or your in-laws or whosoever, everyone has a role. And यार आजकल तो वैसे ही बहुत छोटी फैमिलीज हैं, यू नो, यू हैव वन ब्रदर वन सिस्टर, दैट्स ऑल. तुम दो चार लोगों घर में हैव क्लोज बॉन्डिंग, दीज आर द पीपल हु विल हेल्प यू इन योर करियर ऑल्सो. यू नो, व्हेन यू हैव टू गो आउट ऑफ स्टेशन एंड योर मदर इज ऑल्सो नॉट वेल, व्हाट विल हैपन, योर सिस्टर ब्रदर दे विल कम फॉर द कॉज. एग्जैक्टली. नो, एंड दैट्स हाउ यू बॉन्ड, यू क्रिएट दैट बॉन्ड विद ईच अदर सो दैट योर वर्किंग इज ईजी. राइट. एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं. सो आफ्टर द ब्रेक, काफी मुझे तो बहुत मजा आ रहा है, मतलब आई एम एंजॉयिंग इट. इवन आई एम एंजॉयिंग इट. 13 साल का एक्सपीरियंस एक तरह से पूरा एक क्रक्स निकल के जो है एटलीस्ट एक जर्नी फॉर्म में सामने आ रहा है. ऑब्वियसली जो वर्क एक्सपोजर है वो तो 13 साल का भी हम नहीं ले पाएंगे, बट हाँ, एक जो पूरी लाइन है आपकी टाइम लाइन वो देखने को मिल रही है. ओके, सो हिंदुस्तान यूनिलीवर आपने छोड़ा, रिजाइन किया. आई ऑप्टेड फॉर अ करियर ब्रेक. करियर ब्रेक व्हिच मींस दैट यू कैन कम बैक, राइट? यू नो, यू विल बी टेकन बैक एट व्हाटएवर पोजीशन यू आर लीविंग. बट व्हेन आई वाज आस्किंग फॉर दिस करियर ब्रेक, मुझे ऑप्शन दिया गया था कि आप वर्क फ्रॉम होम फुल टाइम जॉब ले लो और अपना नेक्स्ट प्रमोशन ले लो. ओके. बट देन आई रियलाइज बात तो वहीं की वहीं है. एग्जैक्टली. पैसा बढ़ जाएगा तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ेगी, आप नेक्स्ट लेवल पे पहुंच गए हो. राइट. तो फिर यू नो द फाइनल वर्ड्स दैट आई टोल्ड माय बॉस, शी इज अ वेरी नाइस लेडी, शी टोल्ड मी, रीना रिग्रेट करेगी बाद में. आई सेड ये रिग्रेट करूं या नहीं करूं, बट मुझे लगता है जब मैं 60 साल की हो जाऊंगी और मैं अपने बच्चे से कुछ बोलूंगी तो कहेगा मम्मा जब मुझे जरूरत थी कहाँ थे. यू नो, आई सेड आई डोंट वांट टू हियर दोज वर्ड्स एट दैट टाइम, सो आई वांट टू गिव हिम सम टाइम. आफ्टर दैट शी सेड अच्छा मैं कुछ नहीं बोलूंगी, योर ओन इमोशंस, योर ओन लाइफ, यू डिसाइड. सो दैट वाज योर कॉल. अगर आप चाहते तो आराम से आप काम. पर्सनली माय कॉल, नथिंग फ्रॉम फैमिली साइड और फ्रॉम ऑफिस साइड, नथिंग. एंड एट द सेम टाइम वो फैमिली सपोर्ट जो है ना, मतलब उस पे थोड़ा इंपॉर्टेंस हम रखते हैं कि फैमिली सपोर्ट अगर हो बहुत जरूरी है. इट्स नॉट नेसेसरी कि मेल ही ज्यादा कमाए या ज्यादा बाहर जाए, आप जा सकते हो. बिल्कुल. जिसका जैसा प्रोफेशन है. राइट. तो व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट दिस, आई विल गिव यू एन एग्जांपल इन माय ओन फैमिली. हमारी फैमिली में एक ऐसा कपल है जिसमें वाइफ की जॉब बहुत अच्छी थी एंड हस्बैंड वाज अ बिजनेसमैन, बिजनेसमैन इन टर्म्स ऑफ गुड बिजनेस बट नॉट लाइक वेरी हाई फ्लाइंग बिजनेस. दे टुक अ कॉल. उनके पास फैमिली सपोर्ट सिस्टम नहीं था. दे डिड नॉट हैव मदर्स एंड मदर इन लॉज टू मैनेज द होम. वॉट दे डिड, दिस लेडी विल गो टू जॉब, शी यूज टू ट्रैवल ऑल्सो, बट दिस गाय रिड्यूस्ड हिज बिजनेस अ लिटिल कि बच्चों के टाइम के अकॉर्डिंग मैं एडजस्ट कर लूंगा. मेड आएगी, सब आएगा, लेकिन मेरे को बच्चों को स्कूल से लाना, उस टाइम मैं घर आ जाऊंगा, बच्चों को डे केयर छोड़ के जाऊंगा एंड ऑल दैट स्टफ ही मैनेज्ड. एंड दे आर मैनेजिंग इट वेरी नाइसली. यू नो व्हाट्स द हार्म? इट इज नॉट अबाउट हुज गोना डू व्हाट. यू आर नॉट लिविंग इन दैट एरिया अरीना व्हेन यू नो व्हेन ओनली मेन वुड गो टू द फार्म एंड वर्क एंड डू दैट. दैट वाज अ डिफरेंट टाइम ऑल टुगेदर. When times have changed, you want both of you to work and earn, then you have to take equal responsibility and ownership of things then. Great. That family support system has to come. Right. Right. So, ab uske baad ki journey, jab aapne career break liya and then finally you decided ki nahi, mujhe wapas nahi jana hai. Ye decision ho gaya tha. Then career break mein decide nahi hua tha. Okay. I took that career break to decide mujhe kya karna hai life mein, you know. Right. And then in during that career break also, Unilever se kuch assignments mile mujhe, which were mostly in Africa. तो ट्रैवल एक आध कंट्री था बट मोस्टली वर्क फ्रॉम होम फॉर अफ्रीका पीपल. सम थिंग्स व्हिच आई डिड फॉर इंडिया, वी वर डूइंग द सिमिलर स्टफ फॉर अफ्रीकन कंट्रीज. तो वो कुछ प्रोजेक्ट्स किए, कुछ और प्रोजेक्ट्स किए, यूनिलीवर के ऑडिट्स किए, सब भी किया. एंड देन साथ साथ आई वाज डूइंग सम इंटरनल ऑडिट्स, सम अदर स्टफ, प्रैक्टिस थोड़ा बहुत था, कंसल्टिंग में मैं थोड़ा बहुत था. And then after a year or so, I decided this is working out for me. I'm happy here with lesser pressures and more time for family and bonding and everything. Right. So I then sort of left the job. I resigned. I decided. I resigned. Put up my papers and that's how I moved on. That was a big decision, I think. It was a big decision. Now when I look back, I still feel how easily I took it. Right. I think emotions overpowered me. Right. And how and easy I don't regret it. I don't regret it all, right. also. And that is a big thing. Yeah. Not about the package, but leaving the company like HUL, yes. the culture like HUL, yes. it's a big call. It's a big call. Because आप अपने घर में कितना भी काम कर लो या कुछ भी, आप CA firm भी बना लो, वो culture लेके आ पाना,
It's a big challenge. And that name, you know, that right. name also, whenever, right. wherever you go and say Unilever, people recognize, oh, that exactly. company, that company. That's a global organization. Yeah, yeah, that's a global organization. In your house, you'll see 2/3 of the products that you use would exactly. be of Unilever. Exactly. So, and there are a lot of good things about Unilever, their culture, their ethics, and a lot of things. You know, when you compare with other companies, it's like one of the best places right. to be in. Right. Okay. So, uske baad aapne apna consulting ka So my husband already had a firm. That is what okay. gave me courage to leave my job and move okay. on here. Right. Otherwise, start karna practice is little difficult right, at that right. age, you know, when you've right. worked, earned, did everything, settled, and now you say, nahin, mujhe kal se naya scratch se shuru karna hai. Aur aapne apna set of principles bhi hai, apna thought process bhi ethics bhi hai, mujhe galat kaam bhi nahin karna. So my husband was already into practice. Okay. I moved on with him. Right. And I started working in internal controls and process audits, etc. for some corporate clients okay. of his only. You know, okay. some of his clients where they were working for stat, tax and all, I started working on their standardizing the processes, giving okay. them with, you know, internal controls, things right. and all that right. stuff. Right. I worked on that piece for a couple of years and all. And now, last almost 6 months, I am on a sort of a career break. Okay. Not really a career break again. Yeah. I would call it, you know, I think it's my time to give back to the society. That's okay. where this thing comes up. Right. You know, how I can help CA students. That right. is one piece. You know, when right. I was thinking, you know, now is my time. You know, I have earned enough. My family is going to manage my finances right. now. Right. I should start giving back to the society as well. Right. So this piece also came into mind. My mind then ki mujhe sabse pehle to apna bolte na what do you call that ki kuch kisi pe daan bhi karna hai to ghar se shuru karo paropkar kar charity begins in hope yeah so I thought sabse pehle to apne institute ke bachchon ki help karo na at least you tell them ki kaise padhna hai aap padhai ke liye bahut bachche pareshan hote hain articleship ke liye job ke liye kuch milta nahi hai bachchon ko samajh mein nahi aata ek attempt nahi hua mere paas bahut bachche aate the is duration mein समझने की right. नहीं हो रहा क्या करें क्या right. करें एंड देन आई रियलाइज कि देर आर मेनी स्टूडेंट्स हु नीड दिस गाइडेंस कि कैसे पढ़ना है सो दिस वाज माय वन वे ऑफ थिंकिंग लेट मी गिव बैक टू द सोसाइटी एंड देन अदर थिंग दैट इज कोर टू माय हार्ट एंड आई स्टार्टेड वर्किंग ऑन इट इज अबाउट सेक्सुअल हैरेसमेंट ऑफ वुमेन एट वर्क प्लेस यू नो यू टोल्ड मी या सो हाउ टुडे देर इज दिस एक्ट विच केम इन 2013 ब्यूटिफुल मास्टरपीस बट very little compliance in industry when you okay. go and talk a lot of people don't even know aisa koi act hai aur hame comply karna hai and right. all so I started working on that also so now I help companies to get compliant to this act deliver okay. lectures and help them to sort of awareness programs for their employees and all that right. stuff as well right. so this is the current thing that's current going fight. on yeah right. yeah and mujhe to kafi maza aaya matlab Reena se jab main pehli baar mila to it was in school जानते तो हम पहले भी थे कि ओके रीना गुलाटी एआईआर 1 स्कूल में मिले बट सीआर करने के बहुत टाइम बाद बहुत टाइम बाद तो हम एक वो एलुमनाई मीट था स्कूल का और वहां मिले एंड मैं आपको बता दूं कि वो स्कूल कोई मतलब देखो स्कूल अच्छा बुरा नहीं होता बट वो स्कूल ऐसा नहीं है कि वहां से रैंक होल्डर्स निकले या यू वर नॉट इन अ टॉप शॉट स्कूल लाइक डीपीएस और समथिंग लाइक दैट राइट यू वर इन अ गुड स्कूल बट नॉट लाइक दैट काइंड ऐसा नहीं था कि जीडी गोयनका और बहुत बड़ा ब्रांड नेम हो एंड मतलब मुझे तो याद है आपके टाइम पता नहीं क्या होता हम तो वो दरी बिछा के नीचे वो प्रेयर करते थे हम भी करते थे वो टाट पट्टी बोलते थे उसे बिछा के प्रेयर करेंगे आई थिंक इवन टुडे दे डू इट लाइक दैट ओके एंड अदर बिग थिंग दैट आई वांट टू टेल स्टूडेंट्स हियर नॉट टू अंडरमाइन द वैल्यू ऑफ द स्कूल बट हम एक ऐसे स्कूल में पढ़े हैं जहाँ सब्जेक्ट तो इंग्लिश मीडियम थे लेकिन इंग्लिश में बोलना पाप था ऑलमोस्ट पाप था तो वो जो चीज़ है आप सोच सकते हैं कि इट इज़ नॉट लाइक कि इंग्लिश हमने जिंदगी भर सीखी हमारे घर में कोई इंग्लिश नहीं बोलता था मेरे घर में हमारे घर में कोई एजुकेटेड नहीं है एंड देन स्कूल भी ऐसा जहाँ इंग्लिश बोलना तो मतलब ठीक है वो सब कुछ हिंदी में बोला जाएगा इंग्लिश भी तो हिंदी में समझाई जाती है हाँ आपके इंग्लिश मीडियम के सब्जेक्ट्स हैं लेकिन पढ़ाएंगे हिंदी में ही आपको ऐसा शायद नहीं ना हमारे स्कूल में नहीं लगभग हर स्कूल में एक जो आप बोलेंगे जो एक एवरेज स्कूल है हाँ एवरेज स्कूल में ऐसा ही हो रहा है But the thing is then why I said this was कि ऐसा नहीं हमारा background ही ऐसा था right. you know you have to work hard to learn these things right. it is right. not that कि मुझे English आती थी बोलने right. confidently right. बोलने exactly. बोलने आती थी but confidence नहीं था right. right so ये चीजें मतलब ये एक बहुत important message है जो मेरे ख्याल से हम इस video को भी end भी करेंगे तो end में हम देना चाह रहे हैं कि यार आपके school क्या रहा आपका background क्या रहा ये last में matter नहीं करने वाला अगर आप मेहनत करना जानते हो तो आप कुछ भी करके आ सकते हो मैं आपको बता दूं ये बात कि
हम MBA की हाइप रखते हैं, चलो IIMs अहमदाबाद या IIMs वाले जो MBAs हैं ओके ओके, आप और MBAs को देखोगे ना, हम उनसे बहुत बेटर हैं, बहुत यू लीव असाइड टॉप 10 इंस्टीट्यूट एंड देन यू आर देयर, यस हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं एंड और हम भी जो है मतलब अगेन कंपैरिजन कुछ नहीं है, बट अगर रीना इज गेटिंग अ पैकेज ऑफ 40 लाख 50 लाख और वो आगे बढ़ सकता था, तो ये भी तो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट ही है. Why right. to undermine yourself? And there are many chartered accountants, not even rank holders. Right. I know a lot of my own friends जो बहुत अच्छे अच्छे packages में industry में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छी companies में, companies में बहुत अच्छी. क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उन्होंने मेहनत की है life में. ऐसा नहीं है कि rank ही आई सिर्फ. Rank से हो सकता है नहीं आई तो उनको Unilever में interview नहीं मिला, but बहुत सारी companies में interview भी होता है and jobs भी मिलती हैं. And there are other ways also. मतलब आप दो साल किसी और company में, हाँ, then you can get into that direct entry also. Yes, yes. और सब companies में rank का नहीं है. ITC जब कैंपस में आता है रैंक का मतलब नहीं है उन्हें. दे में प्रेफर कि दो लोग बैठे हैं बिल्कुल सेम और रैंक होल्डर, दे विल प्रेफर कि चल ठीक है, बट अदरवाइज देयर इज नथिंग. राइट, सो ग्रेट रीना, काफी मजा आया और बहुत सारे एस्पेक्ट्स बचे हैं. मुझे दो तीन चीजों पे आपसे मैं आपको दोबारा परेशान करूंगा कि आप यहां पे आओ और बातचीत करो. एक तो स्टडी वाला एस्पेक्ट है, देन वी हैव आर्टिकलशिप, देन वी हैव सी फाइनल प्रिपरेशन जिसमें आप मास्टर हो. AIR1 आया आपका एंड यू डिजर्व इट. मतलब AIR1 आने के बाद भी आपने वो बोलते ना हिंदी में आपने उसकी गरिमा को बनाए रखा, ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि AIR1 लाना और फिर उसके बाद अगेन रिस्पॉन्सिबिलिटी, यू आर रिप्रेजेंटिंग everyone ऑन दिस यू नो द नेशनल लेवल और इवन इंटरनेशनल लेवल, सो एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. और जो अभी आपने वो सेक्सुअल हरासमेंट की जो आपने इशू बताया, इवन हम उस पर भी बहुत डिटेल में एक दिन बात करना चाहेंगे क्योंकि हमारे भी आप देखते हैं आर्टिकल्स हैं, आर्टिकल्स हैं, वेरी यंग चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, वी डोंट नो आवर राइट्स, राइट, एंड स्पेसिफिकली आई एम टॉकिंग अबाउट आर्टिकल्स, दे आर वेरी यंग. एक एम्प्लॉई होता है वो वल्नरेबल आल्सो बिकॉज़ दे थिंक मेरी आर्टिकलशिप चली जाएगी. एग्जैक्टली, बट दे नीड टू नो ऐसा कुछ नहीं है, बट वी विल टॉक अबाउट इट मेबी. इसको हम डिटेल में एक बार जरूर डिस्कस करेंगे एंड आई होप गाइस आपने इसको इस वीडियो से काफी कुछ सीखा, बहुत इनसाइट्स मिली होंगी आपको. मुझे तो बहुत मजा आया वीडियो शूट करने में. आई होप रीना आपने भी या आई एंजॉयड थॉरली. इनफैक्ट आई वांटेड टू से हियर नीरज, आई हैव सीन अ लॉट ऑफ योर वीडियोस, आई रियली अप्रिशिएट द वर्क यू आर डूइंग, यू नो. पढ़ाते तो बहुत टीचर्स हैं, राइट, बट other aspects, telling people right. कि और क्या कर सकते हो, कैसे कर सकते हो, motivating right. them, telling about the general industry, not everyone does. Right. You know, doing it is really nice. Right. एक छोटी सी बात मैं आपको ये बताता हूँ. The whole purpose of this channel, right now we have around 4,57,000 subscribers. Yes. That is the highest in India for a CA channel. The whole purpose is this, कि अभी ये वीडियो पता है कहाँ जा रही है. अभी कल मैंने लाइव सेशन किया था, I was taking live calls. तो मुझे बिहार से, राजस्थान से, असम से, सब जगह से कॉल आ रहे हैं. मतलब वहाँ तक ये वीडियो जा रहा है. तो वहाँ एक मतलब ऐसा भी कॉल आया, ऐसा मैं बहुत दूर रहता हूँ वहाँ पे ना, सिर्फ मोबाइल का इंटरनेट ही चलता है वहाँ पे, और कोई कोचिंग फैसिलिटी या सैटेलाइट कोचिंग और कुछ नहीं है. तो ये वीडियो आपका वहाँ तक जा रहा है, वहाँ पे बैठा हुआ कोई बच्चा वहाँ इंस्पायर हो रहा है. आई वुड से अनदर रीना गुलाटी इज इन द मेकिंग. साथ में बैठ के सोच रहे कि यार इफ शी कैन देन वी कैन. तो वही इस चैनल का पर्पस है एंड आई होप रीना की बातों से आपको बहुत मोटिवेशन मिलनी चाहिए. कोई ऐसा बैकग्राउंड नहीं कि पापा सीए, मम्मी सीए, फैमिली में सीएस बैठे हुए हैं, कोई बड़ा स्कूल नहीं, कोई बहुत बड़ा कॉलेज नहीं, मेरे ख्याल से कोई बहुत ज्यादा पैसे नहीं, कोई बहुत ज्यादा पैसे नहीं घर में कि आपके पास सारी लग्जरीज हैं, छोटा सा घर है, यू हैव टू मैनेज अ लॉट ऑफ थिंग्स, यू आर गोइंग इन बसेस. मतलब बसेस में जाना क्या होता है सिर्फ हम लोग ही समझ सकते हैं. आज की जनरेशन तो मेट्रो में जाती है, आपने भी ब्लू लाइंस नहीं देखी, ब्लू लाइन रेड लाइन नहीं देखी है, राइट. यू आर ब्लेस्ड, आई विल से यू आर ब्लेस्ड. तो एनीवे बहुत मजा आया और आगे भी ऐसी वीडियोस हम लोग लेके आते रहेंगे आपके लिए. तो रीना मैं ना एंड ना इतने एक डायलॉग से करता हूँ, तो उसको हम साथ में कंप्लीट करेंगे. मतलब मैं बोलूँगा अपने बोलना. सो गाइस थैंक यू वेरी मच, स्टे कनेक्टेड, स्टे एट, और हाँ सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद. चलिए, थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर, ओके. वीडियो खत्म नहीं हुई अभी और एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन आएगी इसी वीडियो को लेके कल, देखना मत भूलिएगा और बहुत इंपॉर्टेंट है यार वो, बहुत ज़्यादा. तो रीना गुलाटी जी से एक और क्वेश्चन हम लोग पूछेंगे कल और वो क्वेश्चन इतना बड़ा है कि उसको लेके बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी है और मैं उम्मीद करूँगा कि आप सब देखेंगे उस वीडियो को. अगर आपने देखा और से कुछ सीखा, इनसाइट्स मिली, आपको प्रोफेशन पता चला कि एक्चुअली आप कितनी हाइट्स तक जा सकते हैं, तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, उस वीडियो को सबके साथ शेयर कीजिएगा. राइट गाइज, एंड वंस अगेन स्टे कनेक्टेड, स्टे हेड, जय हिंद, और हाँ सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद. कल वाली वीडियो देखना मत भूलना, ठीक है.